चावल ज्यादा खाने से गुरेज करो। इससे जोड़ों में दर्द पैदा हो जाता है। ज्यादा ठंडे पानी से नहाने से बाल गिरने लग जाते हैं। अगर दिल की बीमारी से बचना चाहते हैं तो नाश्ते में प्याज का इस्तेमाल जरूर करो। लहसुन और नमक दोनों को मिक्स करके इसे दांतों पर लगाओ। दांत दूध जैसे सफेद हो जाएंगे। बुखार के मरीज के लिए सेब से बेहतर कोई भी फल नहीं। जो लोग बे औलाद हैं और औलाद नहीं हो रही, वो दूध में शहद मिलाकर पिया करें। सूरज की जानिब मुंह करके बैठने से बहुत सी अंदरूनी बीमारियां पैदा होती हैं। अगर आप मैदे की तकलीफों से बचना चाहते हैं तो खाने के दरमियान पानी मत पिएं। शहद के सिवा हर मीठी चीज में जहर मौजूद है और जहर के सिवा हर कड़वी चीज में शिफा है। नाश्ते के 1 घंटे बाद गाजर खाने से चेहरे पर खुश्की नहीं आती और जिल्द साफ हो जाती है। अगर जुकाम की वजह से नाक ना खुल रहा हो तो अजवाइन को नाक के साथ लगाकर सूंघो, नाक खुल जाएगा। नहाने से पहले नमक को चख लो, आपको खारिश नहीं होगी। पेट के बल सोना सेहत के लिए नुकसानदेह है। उल्टा सोने से सांस लेने में दुश्वारी होती है। रीढ़ की हड्डी में दर्द के इम्कानात बढ़ जाते हैं। मोहरों पर दबाव पड़ता है, इसलिए उल्टा सोने से परहेज करो। जो एलोवेरा कच्चा खाता है, इसको कभी भी ताकत की कमी नहीं आएगी। 1 गिलास दूध में 5 खजूरें और हस्बे जायका चीनी डालकर इसको गर्म करके ठंडा करें और इसका जूस बनाकर पी लें। जिस्म की कमजोरी और खून की कमी दूर हो जाएगी। जामुन के पत्ते चबाने से कभी भी आपके पांव सुन्न नहीं होंगे। नमक का मसाज करने से बदन की बीमारियां दूर हो जाती हैं। अनार निज़ामे अज़हाम की बीमारियों को दूर करता है और हाजमा ठीक करता है। खजूर को खाने से कभी भी नफसानी कमजोरी नहीं होती। हल्दी जिगर को खराब होने से बचाती है और जिस्म से फासद मवाद के अखराज में बहुत मुफीद है। अंधेरे में सुरमा लगाने से नजर तेज होती है। अगर जुकाम खत्म ना हो रहा हो तो काले चनों का शोरबा पी लो, इससे काफी मदद मिलेगी। खालस बादाम का तेल 2 कतरे नाक में डालने से नींद बहुत अच्छी आती है। सोते वक्त चेहरे पर नींबू का रस लगा दो, चेहरे की जिल्द गोरी हो जाएगी। अगर जिस्म की बदबू नहीं जाती तो अर्के गुलाब में पानी डालकर नहा लो। अगर बगलों से बदबू आए तो नींबू का छिलका मसल दो। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना है तो शहद और दूध चेहरे पर लगाओ। बकरी पालने से इंसान का दिल नरम हो जाता है। अगर किसी को शदीद खांसी हो और गले में दर्द हो तो 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर रात को सोते वक्त पी लें। सोने के बाद मरीज कुल्ली ना करे और वैसे ही सो जाए। 3 रातें मुसलसल ये अमल करे, इंशाल्लाह खांसी और गले की खराबी दूर हो जाएगी। अगर बच्चा अपने बड़ों से जुबान दराजी करे तो 7 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर पानी पर दम करे और रोजाना बच्चे को पिलाएं और ये अमल 21 दिन तक जारी रखें। रोटी को चबाकर खाने से कमर में दर्द नहीं होता। अगर हाथ पांव सुन्न हो जाने का मसला हो तो 1 चम्मच शहद और आधे लीमू का रस 1 गिलास पानी में शामिल करके कम से कम 40 दिन तक पी लें, इंशाल्लाह अफाका होगा। मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।